तो हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो दोस्तों, आसाम में बाढ़ की वजह से अभी 66 से 68 लोगों की मौत हो चुकी है और 5.5 से 6.5 लाख लोग इससे प्रभावित हैं। तो दोस्तों, ये कितनी भयानक स्थिति है जो लोगों के घर आधे पूरे पानी में डूब गए और लोग छत पर जाकर खड़े हैं और 6 जिलों के 810 गांव अभी भी पानी में डूबे हुए हैं दोस्तों। और अभी थोड़ी बारिश तो कम हो गई है, लेकिन पानी अभी भी सब गांव में भरा हुआ है। तो ये स्थिति कितनी भयानक होगी दोस्तों। ऐसी ही इन्फॉर्मेशन के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए। जय हिंद, जय भारत।